gambar rukai ko ये हमारे चढ़ जाते हमारे तले देखते हैं देखी यार एक ही वीडियो बना ली तो उतर की है नहीं ट्रैक्टर की हालत खराब है। दूसरे हाई में चढ़ा देते वो तो लो धरा ये समझा लगे काम का लगत है ट्रैक्टर काले डाउन जा रहा है